नमस्ते दोस्तों। खांसी हमारे शरीर में होने वाले एक्शन का रिएक्शन है। खांसी हमारे वायुमार्ग या एयर पैसेज को बलगम या म्यूकस, माइक्रो ऑर्गेनिज्म और धूल या धुएं से हुई परेशानी को साफ करने के लिए एक रिफ्लक्स क्रिया होती है। यह बहुत ही कम मामलों में किसी बड़ी बीमारी का संकेत देती है। खांसी को टाइम ड्यूरेशन के हिसाब से 3 कैटेगरी में कैटेगराइज्ड किया गया है। पहला है एक्यूट खांसी। एक्यूट खांसी 2 से 3 हफ्तों तक रह सकती है, इसके बाद यह अपने आप ठीक हो जाती है। दूसरा है सब एक्यूट खांसी। इसका समय 3 से 8 हफ्तों तक रहता है। तीसरा है क्रोनिक खांसी। यह खांसी 8 हफ्तों से ज़्यादा समय तक रह सकती है और यह खांसी किसी बड़ी बीमारी का संकेत हो सकती है। इसके अलावा खांसी को इनकी स्थिति के अनुसार भी कैटेगराइज्ड किया गया है, जैसे ड्राई कफ या सूखी खांसी, प्रोडक्टिव कफ या बलगम वाली खांसी, वूपिंग कफ या कुकुर खांसी, नॉकटर्नल कफ या रात में होने वाली खांसी। देखा जाए तो खांसी खुद में एक सिम्टम है, लेकिन इसके कुछ अदर सिम्टम भी हैं, लाइक गले में खराश, बुखार, गले में दर्द, नाक का बहना। खांसी का कारण उसके प्रकार पर डिपेंड करता है। जैसे अगर सूखी खांसी है तो लंग्स में बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, अस्थमा, सर्दी या कई अन्य कारण भी हो सकते हैं। और अगर खांसी बलगम वाली है तो इसके पीछे निमोनिया, ब्रोंकाइटिस या ठंड लगने जैसी समस्या हो सकती है। इसलिए यह जरूरी है कि आप ठंड जैसी समस्या से बच के रहें। यदि बरसात का समय है तो बरसात के समय में भी बारिश से बच कर रहें। यदि आप बारिश के समय में कहीं बाहर निकलते हैं तो जहां तक हो सके छाते का इस्तेमाल करें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।